ऐसी और वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबा दीजिए, नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। तो मटर गोभी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक पैन में पानी ले लिया है और पानी को हम हल्का सा गर्म कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हम पानी को हल्का सा गर्म कर लेंगे। पानी हमारा जो हल्का सा गर्म हो चुका है, तो अभी हमने जो गोभी काट के रखी है वो डाल देंगे और इसको हम 2-3 मिनट के लिए उबलने देंगे। तो यहाँ पे गोभी हमें ध्यान से काटनी है, अच्छे से देख के काटनी है। तो देखिए इस तरह से हमने यहाँ पे गोभी काट के इसको हम उबाल लेंगे। तो यहाँ पे हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और इसको हम 2-3 मिनट के लिए उबलने देंगे। तो देखिए इस तरह से हम घुमाते जाएंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे और इसको हम उबाल लेंगे। तो देखिए इस तरह से गोभी मैंने यहाँ पे 250 ग्राम ली थी। तो इसी तरह से हम इसको उबाल लेंगे ताकि इसमें ये बढ़िया तरीके से बन के तैयार हो। तो देखिए ये बिल्कुल पहले से ज़्यादा अच्छी दिखने लगी है। तो देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है, बिल्कुल ही साफ़ हो चुकी है। तो इसी तरह से हमें इसको उबाल के तैयार करना है और ये पहले से ज़्यादा सॉफ्ट हो चुकी है। तो देखिए इस तरह से ये पहले से ज़्यादा बिल्कुल ही सॉफ्ट हो चुकी है, देखिए इस तरह से। तो अभी हम इसको उतार लेंगे और एक पैन में हम ऑयल डालेंगे और जो हमने उबाल के गोभी रखी है उसको हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हम गोभी को फ्राई कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हम गोभी को फ्राई कर लेंगे, ज़्यादा हमें इसको फ्राई नहीं करना है, हल्का सा फ्राई करना है। तो इसी तरह से हम गोभी को फ्राई कर लेंगे। तो ज़्यादा फ्राई करेंगे तो ये बिल्कुल ही ब्राउन हो जाएगी, तो हमें इसको हल्का सा फ्राई करना है, ज़्यादा नहीं करना है। तो देखिए हमारी गोभी जो है बिल्कुल ही फ्राई हो चुकी है। तो अभी हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमारी गोभी जो है बिल्कुल ही फ्राई हो चुकी है, हल्की सी, ज़्यादा हमें इसको फ्राई नहीं करना है, नहीं तो ये बिल्कुल ही ब्राउन हो जाएगी, तो मतलब काली पड़ जाएंगी, तो अच्छी नहीं लगेगी खाने में। तो यहाँ पे हम उसी पैन में मटर डाल देंगे और मटर को ज़रा से देखिए मटर को भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो मटर मैंने यहाँ पे 200 ग्राम लिए थे, तो 200 ग्राम मटर लिए हैं और 250 ग्राम गोभी। तो देखिए इस तरह से हम इसको भी फ्राई कर लेंगे अच्छे से। तो दोनों को हमें फ्राई करके ही लेना है। तो इस तरह से हम मटर को भी फ्राई कर लेंगे। अभी विंटर का सीज़न चल रहा है तो हरे मटर हमें आसानी से मार्केट में मिल जाएंगे। तो देखिए हमारे मटर जो है बिल्कुल ही फ्राई हो चुके हैं। तो अभी हम इसको एक पैन में बाउल में निकाल लेंगे और उसी पैन में हम वापस थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे। तो हमारा ऑयल वापस गर्म हो चुका है। अभी हम उसमें जीरा डाल देंगे। तो जीरा हमारा अच्छे से भुन चुका है। तो अभी हम उसमें खड़े मसाले डाल देंगे। तो खड़े मसाले में मैंने यहाँ पे 2 तेज पत्ते लिए हैं और दालचीनी का टुकड़ा लिया है, लौंग, और मैंने काली मिर्च लिए, इतने मैंने खड़े मसाले लिए हैं। तो अभी हम इस खड़े मसाले को भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए हमारे खड़े मसाले भी अच्छे से भुन चुके हैं। तो अभी हम इसमें प्याज डाल देंगे बारीक काट के। तो मैंने यहाँ पे लंबी काटी है प्याज को, आप बारीक भी काट सकते हो। तो इसको भी हम अच्छे से भून लेंगे। इसको हमें ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा कलर आने देना है। तो देखिए इस तरह से हम इसको भी अच्छे से भून लेंगे। तो प्याज हमारी अच्छे से भून चुकी है। अभी हम इसमें एक हरी मिर्च तोड़ के डाल देते हैं, आप चाहो तो बारीक काट के भी ले सकते हो। तो इसको भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए हमारे मसाले यहाँ पे हमारे प्याज वगैरह जो है फ्राई हो चुका है। तो अभी हम इसमें से जो हमने तेज पत्ते डाले हैं वो निकाल ले रही हूँ मैं यहाँ से, आप चाहो तो इसको रख सकते हो। मैंने यहाँ पे इसको निकाल दिया है। तो देखिए इस तरह से मैं इसको निकाल देती हूँ। तो अभी हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो देखिए इस तरह से हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पे हमारे प्याज अच्छे से भून चुके हैं। तो अभी हम उसमें 2 टमाटर मैंने जो काट के रखे हैं वो डाल देंगे। तो देखिए इस तरह से हम अच्छे से मिलाने के बाद इसमें हम अदरक लहसुन की पेस्ट डाल देंगे और हल्दी पाउडर डाल देंगे। तो हल्दी पाउडर मैंने आधी चम्मच लिया है और नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। तो यहाँ पे हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और लाल मिर्च पाउडर मैंने यहाँ पे 2 चम्मच लिए हैं, आप जितना तीखा खाते हो आप उतना ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने 2 चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है। तो ये डाल के सभी मसाले को हम अच्छे से मिला लेंगे। तो देखिए इस तरह से हम इसको अच्छे से मिला लेंगे और टमाटर और सारे मसाले को हम अच्छे से भून लेंगे। तो देखिए इस तरह से। तो हमारे टमाटर बिल्कुल ही अभी गल चुके हैं। तो हमारे टमाटर गलने के बाद हम इसमें जो हमने मटर लिए हैं वो डालेंगे। तो देखिए हमारे मसाले जो है अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो अभी हम उसमें फ्राई किए हुए मटर डाल देंगे। तो देखिए इस तरह से हम मटर डाल के अच्छे से मिला लेंगे एक बार इसको। तो देखिए ये हमारे इस तरह से ये मटर डाल के हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। आपको जितना ग्रेवी रखना है आप उतना पानी डाल सकते हो। तो मैं यहाँ पे ज़्यादा ग्रेवी नहीं रख रही हूँ, तो मैं यहाँ पे आधी बाउल पानी डाल रही हूँ, छोटी वाली। तो देखिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ही पानी डाला है और इसको हम अच्छे से मिला लेंगे।
देखिए इस तरह से। तो अभी हम उसमें धनिया पाउडर डाल देंगे और गरम मसाला दोनों हम अभी डालेंगे। तो देखिए इस तरह से हम गरम मसाला और धनिया पाउडर डाल देंगे। इसको हम बाद में ही डालेंगे, सारे मसाले ग्रेवी बनने के बाद, ताकि इसमें से खुशबू अच्छी आए इसीलिए। तो अभी हम उसमें बारीक कटा हुआ धनिया भी डाल देंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो देखिए इस तरह से हम इसको अच्छे से मिला लेंगे और गैस की फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। तो देखिए इस तरह से हम अच्छे से मिलाने के बाद अभी हम इसमें जो हमने गोभी फ्राई करके रखी है वो डाल देंगे। तो देखिए इस तरह से हम गोभी को भी डाल देंगे और इसको हम अच्छे से मिलाएंगे। ज़्यादा हम इसको अच्छे से फिर इसको डाल के अच्छे से मिला लेंगे। तो देखिए इस तरह से धीरे धीरे हल्के हाथों से हम इसको मिलाएंगे, नहीं तो गोभी जो है हमारी टूट जाएंगी। तो देखिए इस तरह से हम इसको धीरे धीरे हल्के हाथों से मिला लेंगे। तो इसी तरह से हम इसको 1 मिनट के लिए पकने देंगे। तो देखिए ये बिल्कुल ही बढ़िया तरीके से हमारे गोभी और मटर की सब्ज़ी बन के तैयार हुई है। बहुत ही टेस्टी खाने में और झटपट से बन के तैयार हुई है। तो देखिए बिल्कुल ही बढ़िया तरीके से बन गई है। तो अभी हम इसको सर्विंग बाउल में परोस देते हैं गर्मा गर्म। तो यहाँ पे मैंने एक सर्विंग बाउल ले लिया है। तो अभी हम उसको गर्मा गर्म परोस देती है। बिल्कुल ही बढ़िया तरीके से बन के तैयार हुई है झटपट से। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे जाकर लाल रंग के बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही में बेल आइकन को भी दबा दीजिए, नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, ताकि मेरी नई रेसिपी की वीडियो सबसे पहले आपको मिले। और ऐसी मज़ेदार रेसिपी मैं आपके लिए लाती रहूँगी। तो प्लीज़ मेरे साथ ऐसे ही जुड़े रहिए और मेरी रेसिपी देखते रहिए। तो अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।